हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। और उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की जो जॉब है, ये कंपनी का नाम है थॉमसन फार्म्स। तो ये फार्म रिलेटेड जॉब लग रही है और वो लिखते हैं कि वी आर हायरिंग डेयरी फार्म वर्कर 3 लोग चाहिए इनको डेयरी फार्म के लिए विद LMIA। और ये LMIA का लेटर भी प्रोवाइड कर रहे हैं। LMIA का लेटर आपको तब चाहिए होता है जब आप कनाडा का वीज़ा अप्लाई करते हो कनाडा के बाहर से। पाकिस्तान, इंडिया, दुबई, सऊदी, कतार, कहीं से भी जब आप कनाडा का वीज़ा अप्लाई करोगे तो आपको अपनी फाइल में LMIA का लेटर लगाना होता है और ये कंपनी वो लेटर प्रोवाइड कर रही है। और इस LMIA के लेटर में कुछ फ्रॉड भी होते हैं। अगर आपको जानना है कि वो फ्रॉड कौन से हैं और उनसे कैसे बचा जाए, तो इस पर मैंने एक वीडियो बनाई है, वो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, उसे आप देख लेना। और उस वीडियो का लिंक आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आगे देखते हैं जी कि वो लिखते हैं रिक्वायरमेंट्स। एजुकेशन के बारे में लिखते हैं सेकेंडरी स्कूल ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट और इक्विवेलेंट एक्सपीरियंस। वो कहते हैं कि या तो आपके पास स्कूल का सर्टिफिकेट होना चाहिए या आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। कनाडा में जो स्कूल है वो 12 क्लास तक होता है, लेकिन पाकिस्तान में स्कूल 10 क्लास तक होता है जिसे मैट्रिक कहते हैं। तो इस जॉब के लिए मैट्रिक वाला स्कूल नहीं चलेगा। पाकिस्तान की जो इंटर है ना, FA, FSC वगैरह, वो 12 साल बनते हैं, वो यहाँ के स्कूल के बराबर होती है। तो जिन लोगों ने इंटर किया है, FA, FSC की है, वो लोग इस जॉब के लिए क्वालिफाई कर सकते हैं। या फिर वो लोग जिन्होंने मैट्रिक की है, जिनके पास इंटर नहीं है, या वो लोग जिन्होंने कोई पढ़ाई ही नहीं की है, स्कूल का मुंह भी नहीं देखा, वो लोग भी इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर उनके पास एक्सपीरियंस होगा तो। यानी जिनके पास एजुकेशन है वो बिना एक्सपीरियंस के अप्लाई कर सकते हैं, और जिनके पास एजुकेशन नहीं है वो एक्सपीरियंस के साथ इस जॉब पर अप्लाई कर सकते हैं। आगे देखते हैं और रिक्वायरमेंट्स। वो कहते हैं कि परफॉर्म लाइव स्टॉक फीडिंग। जो लाइव स्टॉक होते हैं, जो जानवर होते हैं, उनको फीड करना है, ये आपकी जॉब में इंक्लूडेड है। आगे लिखते हैं कि क्लीन स्टैबल्स, बर्न यार्ड्स एंड पेन्स। ओवरऑल ये जो उन्होंने मोटे मोटे लफ्ज़ लिखे हैं ना, इसका मतलब ये है कि आपको पूरी सफाई करनी है तबेले की। जहाँ पर भी जानवर चारा खाते हैं या गोबर करते हैं, उस एरिया की आपको सफाई भी करनी है, वो भी इसमें इंक्लूडेड है। वैसे भी फार्म वर्कर की जॉब है तो वर्कर में सब आ जाता है। आगे लिखते हैं कि ऑटोमेटेड मैन्योर हैंडलिंग एंड स्टोरेज सिस्टम। वो आगे उन्होंने क्लियर भी कर दिया कि जो गोबर का निज़ाम है ना, वो ऑटोमेटिक मशीन से कंट्रोल होता है। यानी कि आपको हाथों से नहीं उठाना है, वो जो देहातों में होता है ना, हाथों से थेपले उठा के सर पे रख के, वो वाला सीन नहीं करना है। मशीन के साथ आप गोबर उठाओगे और मशीनों के साथ ही गोबर को स्टोर करोगे। स्टोर पता है क्यों किया जाता है? क्योंकि गोबर से मीथेन गैस बनती है। पाकिस्तान में भी लोग बनाते हैं, जो फार्म वर्कर है, जो अच्छे वाले फार्म्स हैं, उन पर यह काम होता है। और उस मीथेन गैस से आग भी जला सकते हो, चूल्हा भी जला सकते हो और बिजली भी बना सकते हो। खैर वो एक अलग टॉपिक है, आगे देखते हैं। मिल्किंग सिस्टम ऑटोमेटेड। आपको जानवरों का दूध भी निकालना है, क्योंकि ये डेयरी फार्म है ना, तो दूध का काम तो होगा ही, लेकिन आपको वो हाथों से छू नहीं करनी है, मशीनें होंगी। आप मशीनें लगा दोगे। इस तरह की वीडियोस आपको यूट्यूब पर मिल भी जाएंगी कि वो एक मशीन अटैच करनी होती है गाय भैंस के साथ, और फिर वो खुद ब खुद दूध निकालती रहती है। तो ये ऑटोमेटेड सिस्टम है, तो आप उस तरह से दूध भी निकालोगे। आगे ये लिखते हैं कि ये जो जॉब है ये है परमानेंट फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट। पर परमानेंट का मतलब ये होता है कि आप इसे सरकारी नौकरी समझ लो। यानी कि जब तक आपका दिल करे आप इस काम को कंटिन्यू करो, जारी रखो, और जब आपको लगे कि बस आप थक गए हो, आगे मूव करना चाहते हो, तो आप आगे मूव कर जाओ किसी दूसरी जॉब पर। ये कंपनी आपको जॉब से नहीं निकालेगी। परमानेंट मतलब आप सरकारी नौकरी समझ लो, ठीक है। और फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट मतलब कि ये आपसे हफ्ते के तकरीबन 40 घंटे के आसपास का काम कराएंगे, ताकि आपको 2 नौकरियां ना करनी पड़े। आगे ये सैलरी लिखते हैं। सैलरी है $17.6 पर आवर, यानी 1 घंटे का तकरीबन $17.5 की सैलरी है, और 40 आवर्स पर वीक, और हफ्ते के आपसे कराएंगे 40 घंटे। तो मैं भी आपको क्विकली कैलकुलेट करके बताता हूँ कि इस सैलरी में आपकी जो मंथली इनकम है, मंथली जो सैलरी है इस रेट पर, वो पाकिस्तानी करेंसी में आपकी क्या बनेगी। 1 घंटे के $17.5, तो हफ्ते के हो गए $704, महीने के हो गए $2800, और पाकिस्तानी करेंसी में आपकी सैलरी हो जाएगी
5,66,000 रुपये पर मंथ ये आपकी सैलरी है फार्म वर्कर की जॉब के लिए। अच्छी सैलरी है 5.5 लाख। और अगर आपको लगता है कि कनाडा महंगा मुल्क है, पता नहीं कितना खाएंगे कितना बचाएंगे, 5.5 में कुछ बचेगा भी कि नहीं, तो कनाडा की कॉस्ट ऑफ लिविंग पर मैंने एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने सब चीज़ों को मोटा मोटा कवर किया है कि आपका रेंट का क्या खर्चा आएगा, खाने पीने का क्या खर्चा आएगा। तो वो वीडियो आप देख लेना, वो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। उससे आपको बस एक रफ अंदाज़ा हो जाएगा कि कितना खाएंगे कितना बचाएंगे। उस वीडियो का लिंक आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आगे देखते हैं जी। वो लिखते हैं कि सेंड योर सीवी टू एम्प्लॉयर। सीवी लिखे या रिज्यूमे लिखे, आपको रिज्यूमे ही भेजनी है। और अगर आपको सीवी और रिज्यूमे का फ़र्क नहीं पता तो इस फ़र्क पर भी मैंने एक वीडियो अपने चैनल पर बना रखी है, वो आपको मिल जाएगी, वो आप देख लेना। तो लिखते हैं कि अप्लाई बिफोर 6 मई 2026। तो ये जॉब अप्लाई करने की जो आखिरी तारीख है वो है 6 मई 2026। और जो आपको सीवी भेजनी है, रिज्यूमे भेजनी है, वो ईमेल एड्रेस है glenspringfarms@hotmail.com। ये इनका ईमेल एड्रेस है। तो सीवी भेजने से पहले आपको अपनी सीवी कैनेडियन फॉर्मेट में बनानी है, आपने इस बात का ख्याल रखना है। और अगर आपको नहीं पता कि कैनेडियन फॉर्मेट में सीवी कैसे बनती है, तो कैनेडियन फॉर्मेट में सीवी बनाने पर मैंने एक वीडियो बनाकर अपने चैनल पर रखी है, आप वो वीडियो देख लेना और उसके मुताबिक अपनी सीवी में एडिटिंग कर लेना, अपनी सीवी को कैनेडियन फॉर्मेट में बना लेना सीवी भेजने से पहले। और जब आप इनको सीवी भेजोगे ना, तो आपने सीवी के साथ कुछ भी अटैच करके नहीं भेजना है। कोई भी आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट जैसे कि आपका आईडी कार्ड या आपके पासपोर्ट की कॉपी या कोई भी एजुकेशनल डॉक्यूमेंट, कोई डिग्री, डिप्लोमा, सर्टिफिकेट, कुछ भी आपने सीवी के साथ अटैच करके नहीं भेजना है। और इन फ्यूचर भी अगर आपसे ड्यूरिंग इंटरव्यू या जब आपको जॉब ऑफर मिलेगा या जब आप वीज़ा अप्लाई करोगे, किसी भी स्टेज पर अगर आपसे कोई पैसे मांग लेना, तो आपने किसी को कोई पैसे नहीं देने हैं, क्योंकि कनाडा के जो जीनियन एम्प्लॉयर है वो कभी भी किसी से किसी बात के कोई पैसे नहीं लेते। जॉब ऑफर के या वीज़े के या किसी तरह के अप्रूवल के कोई पैसे नहीं लेते। तो आपने इस बात का ख़ास ख्याल रखना है। और मेरे बोलने में अगर आपको ये ऐड समझ ना आई हो, तो इस ऐड की पिक्चर आपको इस वीडियो के लास्ट में दिख जाएगी, तो आप खुद से भी ऐड पढ़ लेना। और अगर आपका इंटरनेट स्लो हो जाए, जैसा कि पाकिस्तान में अक्सर इंटरनेट स्लो हो जाता है, पिक्चर भी ब्लर नज़र आती है और आपसे पढ़ा भी ना जाए, तो अगर आप कमेंट में भी पूछोगे कि ईमेल क्या है या कोई भी डिटेल जो आपको जाननी हो, तो मैं आपको कमेंट के रिप्लाई में वो डिटेल प्रोवाइड कर दूंगा। तो ये आज की जॉब, इसको अब मैं वापस लगा देता हूँ। फार्म वर्कर की जॉब है, सिंपल सा काम है, रिक्वायरमेंट भी कोई इतना मुश्किल नहीं है, या एजुकेशन हो या एक्सपीरियंस हो, दोनों चलेगा। काम भी सिंपल है, मैंने आपको डिटेल बता दी है। मेरे ख्याल से आपको इस जॉब पर अप्लाई करना चाहिए। और अगर आप किसी को जानते हैं जो पाकिस्तान से बाहर आना चाहते हैं, उनके साथ इस जॉब को शेयर करें या इस वीडियो को शेयर करें, ख़ासतौर पर वो लोग जो ऑलरेडी इस काम से वाबस्ता है। और इन फ्यूचर जो जॉब्स आएंगी, आगे जो जॉब्स आएंगी, उनकी नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिलती रहे, उसके लिए काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हो सकता है कि जो आगे आने वाली जॉब्स है उनमें से कोई जॉब आपके लिए हो। थैंक यू सो मच।